अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जिस बंदे को 4 चीजें मिल गई ना, उसे अल्लाह ताला ने दुनिया और आखिरत की भलाइयां अता फरमा दी। 4 चीजें जिस शख्स को नसीब हो गई। या रसूलल्लाह कौन सी? हुजूर फरमाते हैं जिसको शुक्र करने वाला दिल मिल गया, और करीम महबूब फरमाते हैं जिसे अल्लाह ताला का जिक्र करने वाली जुबान मिल गई, और हुजूर फरमाते हैं जिसे मुसीबत पर सब्र करने वाला बदन मिल गया, और जिसे ऐसी बीवी मिल गई जो ना उसके माल में खयानत करेगी ना उसकी इज्जत में खयानत करेगी। जिसे ये 4 चीजें मिल गई वो खुश नसीब है, दुनिया भी बन गई आखिरत भी बन गई।